إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں ہر طرح کی تعریف ہر طرح کی بڑائی ہر طرح کی کبریائی عظمت و جلالت کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے اسی طرح ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات بھی اللہ عز و جل کی ہے جس نے قرآن مجید کی حفاظت کی ذمہ داری اپنے لیے لی ہے جس نے قرآن مجید میں وہ احکامات بیان فرمائے ہیں جو ہماری زندگی کے اندر پیش آنے والے واقعات سے جس کا بڑا گہرا تعلق ہے جو اصل میں ہمارے مسئلوں کا حل ہے ہمارے سارے پرابلمز سارے مسائل کا حل اللہ عز و جل نے اپنی کتاب مبین میں قرآن حکیم میں قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرما دی ان سارے حلوں کے اندر سارے مسئلوں کے پرابلمز کے سلوشن کے اندر ایک مسئلہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ بھی بیان کیا جو میں نے مسنون خطبے کے بعد آپ کے سامنے ایک بار نے کئی دفعہ میں نے یہ آیت کریمہ آپ کے سامنے پڑھی ہے اور اس کی روشنی میں نے جمعہ کے خطبے دیے ہیں اور صرف یہ ایک مسجد میں نہیں میں نے کئی مساجد میں اللہ کے فضل و کرم سے اس آیت کی روشنی میں نے جمعہ کے خطبے دیے ہیں سورۃ الروم کی آیت نمبر 40:1 آپ کے لیے یہ آیت نہیں ہے اور نہ اس کا معنی نیا ہے مگر ہماری زندگی میں آج اور آنے والی زندگی میں گزری ہوئی زندگی میں اس آیت کا بڑا گہرا تعلق ہے اس آیت کا بڑا گہرا تعلق ہے آج جو حالات ہم دیکھ رہے ہیں ان حالتوں کے مقابلے میں ان حالتوں کی مناسبت سے یہ آیت کا بڑا گہرا تعلق آیت کیا ہے ظہر الفساد فی البر والبحر اللہ عز و جل کا کلام ہے فی البر والبحر زمین میں اور سمندر میں زمین میں اور سمندر میں خشکی اور تری میں اچھا ترجمہ علماء تفسیر نے یہ کیا ہے خشکی اور تری میں فساد ظاہر ہو گیا ہے فساد برپا ہو گیا ہے ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس اور اس کا ریزن یہ ہے
इसकी वजह यह है, अल्लाह अज़्ज़ व जल बयान फरमा रहा है, इस फसाद का रीजन यह है, बिमा कसबत अयदिन्नास, लोगों की बदआमाली, लोगों के गलत काम, लोगों के गुनाहों की वजह से, लोगों की बदआमाली की वजह से, बिमा कसबत अयदिन्नास, ये जमीन भी खराब हो रही है, यह समंदर भी खराब हो रहा है। अल्लाह हू अकबर। बिमा कसबत अयदिन्नास, और खुद अल्लाह अज़्ज़ व जल ये कहता है, मैं ये इसलिए कर रहा हूं ताकि लोग अल्लाह की तरफ पलट करके आ जाए, लअल्लहुम यरजिउन, और ये हर गुनाह की सजा नहीं है, सारे गुनाहों की सजा नहीं, बअदल्लज़ी आमिलू, बअदल्लज़ी आमिलू, तीन बार सुनिए इसे, बअदल्लज़ी, बाज गुनाहों की सजा है, बाज गुनाहों की, सारे गुनाहों की सजा नहीं दे रहा अल्लाह ताला, बअदल्लज़ी आमिलू लअल्लहुम यरजिउन, ताकि इंसान अल्लाह की तरफ पलट कर चला जाए, वापस ख्याल करे मेरे से मिस्टेक कहां हो रही है। डॉक्टर हजरात अल्हम्दुलिल्लाह जानते हैं, हकीम हजरात भी जानते हैं, आधा इलाज है बीमारी मालूम कर लेना जी, बीमारी मालूम करते करते कभी कभी कोई पेशेंट चला जाता है, पता ही नहीं चलता डॉक्टरों को इसे है क्या बीमारी। इसलिए उलमा कहते हैं, बाकायदा डॉक्टरों में जो इल्म रखने वाले हैं वो कहते हैं आधा इलाज है इसको क्या बीमारी है, और हमारा पूरा इलाज यह है हमारी आज की बीमारी क्या है। आज ये जिल्लत, ये रुसवाई, और ये जो कुछ हमारे साथ हो रहा है, ये बीमारियां, अल्लाहु अकबर, बीमारियां नए नौजवान बच्चे, नौजवान बच्चे, अभी इस मस्जिद में एक जनाजे की नमाज दो दिन कबल हमने अदा की, अल्लाह अज़्ज़ वजल से दुआ है अल्लाह उस नौजवान को गरीक रहमत फरमाए, अल्लाह उस नौजवान को गरीक रहमत फरमाए, अल्लाह उसके दर्जात को बुलंद करे, एक दिन आप मरेंगे, मैं मरूंगा इंशाल्लाह, तो कोई और शख्स इस मिंबर पे खड़े होकर मेरे और तुम्हारे लिए दुआ करेगा इंशाल्लाह, वो दिन भी आएगा, वो दिन भी आएगा। इसलिए हमारे साथ इस इन सफों में नमाज पढ़ने वाले जो लोग अगर मर जाते हैं तो हमारी ये जिम्मेदारी है, याद रखिएगा नौजवानों, बेहतरीन तोहफा, बेस्ट गिफ्ट अगर मरे हुए इंसान को आप देना चाहते हैं वो तुम्हारी दुआ है, तुम्हारी दुआ से बड़ा गिफ्ट एक मरे हुए इंसान के लिए नहीं है। रब्बनाग़फिर लना वलिख़वानिना लदीना सबकूना बिल ईमान, कुरानी मजीद में अल्लाह ने हमें सिखाया ये दुआ, सूरह हशर के अंदर ये दुआ मौजूद है, रब्बनाग़फिर लना, अल्लाह हमें माफ़ फरमा दे, वलिख़वानिना लदीना सबकूना बिल ईमान, और हमारे वो सारे भाइयों को माफ़ फरमा दे जो हमसे पहले जा चुके हैं, सबकूना बिल ईमान, मरे हुए इंसानों के लिए बेहतरीन तोहफा अगर आप देना चाहते हैं वो आपके वालिद हों, आपकी वालिदा हो, आपके दादी हो, दादा हो, बुजुर्ग कोई भी हो, आप उनके लिए दुआ कीजिए। सुबहानअल्लाह, हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, डूबने वाला आदमी पानी में जो गोते लगा रहा है, अब तब में डूबने वाला है, उसके जहन में एक बात होती है, कोई सहारा मुझे मिल जाए, कोई रस्सी मिल जाए, कोई लकड़ी मिल जाए, कोई कुछ मिल जाए, मैं ऊपर आ जाऊं। नबी ने यह मिसाल देकर कहा, कब्र में जो आदमी है, मदफून है, तुम्हारी दुआ उसे वैसे ही सहारा बनेगी जैसे डूबने वाले को कोई चीज सहारा बनती है। अल्लाहु अकबर। दुआ कीजिए अल्लाह उस बच्चे को गरीक रहमत फरमाए, उसके दर्जात को अल्लाह बुलंद फरमाए। तीन महीने वो बीमार रहा। एक और बच्चा ऐसे ही मस्जिद का, अभी शादी भी नहीं है, अभी शादी भी नहीं हुई है उस बच्चे की, इस मस्जिद में मैं जब से आया हूं तब से उनकी वालिद मुसल्ली है, उसकी दोनों किडनियां फेल, डायलिसिस तीन दिन से चल रहा है, बाप मारा मारा फिर रहा है, कभी इधर कभी मुझे फोन करते हैं शेख दुआ कीजिए, कभी किसी और को फोन करते हैं दुआ कीजिए, नौजवान बच्चा है, बाप का दिल उसका कलीजा मुंह को आ जाता है जब उसके बच्चे को कुछ हो जाता है, यह बीमारियों का आम हो जाना मेरे भाई, किडनी फेल हो जाना आम बात हो गई जी। आप जाइए जरा HBS को जाइए, किडनी सेंटर्स को जाइए, छोटे बच्चे की किडनी फेल, एक साल का बच्चा किडनी फेल हो गई है, नौजवान लड़का किडनी फेल हो गई है जी, अभी मां बनी नहीं है बच्ची, शादी हुई, किडनी फेल हो गई है, कैंसर आम हो रहा है, किडनी फेल होना आम हो रहा है, हम क्या समझते हैं मेरे भाई ये क्यों हो रहा है। एक तरफ दुश्मनों का तसल्लुत है, हर गुजरता हुआ दिन मुसलमानों की इज्जत नीचे ही जा रही है, हर गुजरता हुआ दिन हमारे खिलाफ साजिशें बनती ही जा रही हैं। आज एक आदमी, अल्लाह तबारक व तआला या उसे हिदायत दे या अल्लाह उसे मौत दे, मेरा लफ्ज समझ रहे हैं, अल्लाह, ये मेरा लफ्ज नहीं, मेरे नबी का लफ्ज है, अल्लाह उसे मुस्तरीह बनाए या मुस्तराह बनाए, अल्लाह उसे मुस्तरीह बनाए या मुस्तराह बनाए, उससे दुनिया को अल्लाह राहत अता फरमाए या उसे खुद अल्लाह राहत अता फरमाए। उठा उठा सुप्रीम कोर्ट में कुरान मजीद की बिस पर 6 आयतों के खिलाफ वसीम रिजवी नाम का मुसलमान
कुरान से 20 पर 6 आयतों को निकाला जाए, मुसलमान ने सुप्रीम कोर्ट में केस किया, पिटीशन दाखिल किया हुआ है अभी इस वक्त में, अल्लाह अज़्ज़ा वजल हिदायत दे, अल्लाह अज़्ज़ा वजल हिदायत दे। ये हालतें चल रही हैं इन मसाइल के अंदर, इन अदवार के अंदर, इन फितनों के अंदर, इन बीमारियों के अंदर, ये जिल्लत और रुसवाई के बीच में मैं और आप जी रहे हैं। और अल्लाह अज़्ज़ा वजल ये कहता है, ये जिल्लत और ये रुसवाई की वजह क्या है जानते हैं? तुम्हारे बदामाली। इसका रीजन क्या है जानते हैं? तुम्हारी बदामाली, तुम्हारी बदआमालियों की वजह से ये हालात बनते जा रहे हैं, हालात खराब होते जा रहे हैं। अल्लाह की कसम मेरे भाइयों, जी हां, जमीयत उलमा के लोग कॉन्फ्रेंस करते हैं, सारे हिंदुस्तान के लोग परेशान, उलमा क्या नहीं करते भाई, उलमा क्यों कुछ नहीं करते इस मौके पर, ये क्यों कुछ नहीं करता? किसी को कुछ नहीं करना है। मैं आपको बताता हूं, हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह, आपको मालूम होना चाहिए, ताबईन में बहुत बड़े ताबईन हैं, सहाबा के बाद का जो जनरेशन है, सहाबा के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन, हजरत उमर रजी अल्लाह अन, इनके बाद का जो जनरेशन है जिसे हम ताबईन कहते हैं, उसमें बहुत बड़े आलिम, माने हुए आलिम, हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह, इनके सामने एक बात आई, मैंने वैसे ही नोट कर लिया। उस जमाने में एक बादशाह था मुसलमान नाम का, उसके सर पर लाखों मुसलमानों का कत्ल है, कितने? पहला खुतबा उसने दिया, आकर मिंबर पे चढ़ा और बगैर अल्लाह की तारीफ के, नबी पे दरूद के बगैर खुतबा शुरू किया उसने, इसलिए उस खुतबे को कहते खुतबे बतीरा, दुम कटा हुआ खुतबा, दुम कटा हुआ, यानी इसमें ना अल्लाह की तारीफ, जैसे अभी मैं खड़ा हुआ, इन अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने अल्लाह की तारीफ की। उसने जुमा में खड़े होकर पहला लफ्ज कहा, बहुत सारे सर पक गए हैं, कटने का टाइम आ गया है। क्या लफ्ज बोलता है? बहुत सारे सर पक गए हैं, फल जैसे पक जाते हैं, उनके काटने का टाइम आ गया है। लाखों लोगों को इसने कत्ल किया और अच्छे काम भी किए, इसलिए उसका फैसला अल्लाह करेगा। हज्जाज इब्न यूसुफ, क्या नाम है? हज्जाज। कुरानी मजीद में जबर जेर इसने लगवाए, कुरानी मजीद में जबर जेर इसने लगवाए, इसके अच्छे काम भी हैं और बुरे काम भी हैं। इसका इतना जुल्म हो गया, अभी अरबी में पढ़ता हूं, वक़द खरज अहलुल इराक अलल हज्जाज, इराक वाले तय कर लिए नहीं मार देंगे इसको, क्या करेंगे, बहुत जुल्म हो गया है, कैसे भी करके इसको जान से मार देंगे। वक़द खरज अहलुल इराक अलल हज्जाज लियुकातिलू, उससे लड़ने के लिए इराक वाले जो मुसलमान थे निकले। फ़क़ाल अल हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह, हसन बसरी ने इराक वाले जो लड़ने के लिए जा रहे थे नहीं, तंग आ गए थे, तंग आमद जंग आमद, फांसी में के जब आदमी तंग हो जाता है तो जंग पर आ जाता है, तो हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने उनसे कहा, या अहले इराक, ए इराक वाले किधर जा रहे हैं? इन्नल हज्जाज, याद रखो ये जो हज्जाज आदमी है, ये जो जालिम बादशाह है, तुम क्या समझते हो ये ऐसे ही आकर तुम्हारे सरों पर बैठ गया है? मैं मेरी बात नहीं बोल रहा हूं, ताबईन में बहुत बड़े ताबईन की बात कह रहा हूं। इन्नल हज्जाज अज़ाबुल्लाह सल्लतहुल्लाहु अलैकुम, हज्जाज अल्लाह का अजाब है, अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर हज्जाज को मुसल्लत किया है। समझे आप समझे मेरी बात को? इन्नल हज्जाज अज़ाबुल्लाह सल्लतहु अलैकुम बिज़ुनूबिकुम फला तदाफ़ऊ फला तदफ़ऊ अज़ाबुल्लाह अज़ाबल्लाहि बिअयदीकुम। ये लफ्ज गौर से सुनो, पूरे जुमा का खुलासा है ये लफ्ज, अल्लाह के अजाब का अपने हाथों से मुकाबला मत करो। अल्लाह अकबर, अल्लाह के अजाब का अपने हाथों से मुकाबला मत करो, कोई मुसलमान नहीं कर पाएगा। आज का जो हमारा ऊपर बैठा है, जी हां, वो भी अल्लाह का अजाब है, जी हां, चाहे वो HM हो चाहे वो PM हो, ये सभी लोग गुंडे किस्म के लोग, ये अल्लाह का अजाब है, हम इनका मुकाबला नहीं कर पाते, इसलिए कि ये अल्लाह की तरफ से मुसल्लत है। जैसे हसन बसरी ने कहा, फला तदफ़ऊ अज़ाबल्लाहि बिअयदीकुम, अल्लाह का अजाब अपने हाथों से उसका मुकाबला मत करो, इसका मुकाबला इससे करो। वलाकिन तूबू इलैही, अच्छी तौबा करो अल्लाह से, क्या करो? अच्छी तौबा करो। वलाकिन तूबू इलैही, अल्लाह से गुनाहों की माफी मांगो, अल्लाह से तौबा करो, अल्लाह चाहेगा तो अल्लाह इस अजाब को हटाएगा इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अगर आज मुसलमान तौबा करे, इस्तिग़फ़ार करे, अपने गुनाहों का एहसास करे, अल्लाह की कसम हालात बदल जाएंगे इंशाल्लाह। मैं पूरे यकीन के साथ अल्लाह के रसूल के इस मिंबर पर खड़े होकर कह रहा हूं, आप लाख मजलिसें कायम कीजिए, आज एक नई फिक्र आ रही है, मस्जिद को सेंटर यकीनन बनाइए, हर चीज का सेंटर अल्लाह के घर को बनाइए, अब सारी तदबीरें कीजिए, बच्चों को एडवोकेट बनाना है बनाइए, इल्म में आगे बढ़ाना है बढ़ाइए, मगर जब तक मुसलमान तौबा नहीं करेगा, कसम अल्लाह तबारक व तआला की, यह अजाब हमसे नहीं हटेगा। एक आदमी मरेगा इससे खराब आएगा, याद रखो,
वो मरेगा उससे खराब आएगा, ये कुरान की तफसीर है। और ये उलमा वो हैं जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, खैरुल कुरूनी करनी, सबसे बेहतरीन जमाना मेरा है, उसके बाद तीन बार अल्लाह के नबी ने कहा। ताबईन और तबे ताबईन, मैं सेंटर की बात कर रहा हूं, ताबईन में एक बड़े ताबईन ये कहते हैं, सुभान अल्लाह। पता ये चला हमारे गुनाहों की वजह से ये हालात बने हैं, ये बीमारियां आई हैं। इसलिए सबसे पहली चीज जो मुझे और आपको करनी है, तौबा करनी है। सबसे पहले अल्लाह मुझे तौफीक अता फरमाए, अल्लाह आपको तौफीक अता फरमाए, सच्ची पक्की तौबा करने की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। कल नमाज मगरिब में मैं पढ़ते पढ़ते एक आयत पर से गुजरा, सुभान अल्लाह, बड़ी अच्छी लगी आयत मुझे। वो मैंने सलाम फेरने के बाद ठहर कर बताया भी लोगों को, कितनी अच्छी आयत करीमा है। देखो, अल्लज़ीना यहमिलूनल अर्श ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون للذين آمنوا, वो फरिश्ते जो अल्लाह के अर्श को उठाए हुए हैं, अल्लाहु अकबर, वो फरिश्ते जो अल्लाह के अर्श को उठाए हुए हैं, हामिलीन अर्श इनको क्या कहते हैं, हामिलीन अर्श, अर्श को थामे हुए जो फरिश्ते हैं, और जो उनके अतराफ जो फरिश्ते हैं, अल्लाहु अकबर, الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم, उनकी जबानों पर, उन फरिश्तों की जबानों पर अल्लाह की पाकी रहती है, तस्बीह बयान करते हैं, अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं जो अर्श को उठाए हुए हैं। युसब्बिहूना बिहम्दि रब्बिहिम वयस्तगफिरूना लिल्लज़ीना आमनू, और मोमिनीन के लिए दुआ करते हैं वो फरिश्ते। इनके लिए अर्श को उठाते हुए एक तो खुद तस्बीह बयान कर रहे हैं, और दूसरा क्या करते हैं, मुसलमानों के लिए, मोमिनीन के लिए दुआ कर रहे हैं। कौन से मोमिन के लिए, जिसमें दो बातें पाई जाती हैं। जी हां, अगर नौजवानों, हामिली ने अर्श, वो फरिश्ते जो अल्लाह के अर्श को थामे हुए हैं, उनकी दुआ अगर आपको चाहिए, अगर आप चाहते हैं कि फरिश्ता मेरे लिए दुआ करे, और वो भी वो फरिश्ता जो अल्लाह के अर्श को थामे हुए है, कुरान मजीद कहता है दो काम करो फरिश्ते की दुआ मिलेगी, अल्लाहू अकबर, दो काम करो फरिश्तों की दुआ मिलेगी, और कोई नॉर्मल नहीं, हामिली ने अर्श फरिश्तों की दुआ मिलेगी। जो कुरान मजीद के इस्तग़फिरून लिल्लज़ीन आमनू क्या कहते हो, रब्बना, दो लोगों के लिए, रब्बना वसिअत कुल्ल शैइर रहमतन व इल्मा, रब्बना वसिअत, ऐ अल्लाह तबारक व तआला तेरा इल्म और तेरी रहमत सबसे बड़ी है, वसिअत कुल्ल शैइर रहमतन व इल्मा फ़ग़फिर लिल्लज़ीन तबू व तबऊ सबीलक, वो फरिश्ते अल्लाह के अर्श को उठाते हुए ये कहते हैं, अल्लाह माफ फरमा दे उन मुसलमानों को जो तौबा करते हैं, अल्लाहु अकबर। किनको, किनके लिए दुआ मांग रहे हैं फरिश्ते भाई, किनके लिए फरिश्ते दुआ मांग रहे हैं, उन मुसलमानों के लिए जो तौबा करते हैं, फ़ग़फिर लिल्लज़ीना तबू वत्तबऊ सबीलक, और तेरे नबी के रास्ते की इत्तिबा करते हैं, अल्लाहु अकबर। दो चीजें अगर रही, अल्लाह के रास्ते की इत्तिबा और तौबा, ये दो काम करने वाले मुसलमान के लिए, यहां से ये लफ्ज लेकर जाना बाहर इंशाअल्लाह तबारक व तआला, और दूसरों तक पहुंचाना ये लफ्ज इंशाअल्लाह ताला। जी हां, तौबा करने वाला मुसलमान और अल्लाह के रास्ते पर चलने वाला मुसलमान, ये दो चीजें जिस मुसलमान में रहेंगी, फरिश्ते उसके लिए दुआ करेंगे। आज हमको इसी की जरूरत है, हमें तौबा करने की जरूरत है। मेरे मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, गुनाहों का जो असर है, एक तो आज की हालतें हैं, दूसरी चीज इनफिरादी तौर पर भी हमारे मसलों को अगर हमें हल करना है, इनफिरादी तौर पर कोई काम नहीं हो रहा है, अक्सर लोगों से सुनने को मिल रहा है हालात पूरी तरीके से बद से बदतर होते जा रहे हैं, सुभान अल्लाह। उसकी क्या वजह है, कई वजूहात हो सकती हैं, कई, मगर अल्लाह के रसूल ने जो कहा वो कहना हमारा फर्ज है इस मिंबर पर। सुनिए हदीस, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस है, हदीस सही हदीस है, हदीस सुनन इब्ने माजा के अंदर यह हदीस मौजूद है। इन रजुल, गौर से सुनो नौजवान साथियों, आपसे खिताब है मेरा, यह हदीस खासकर आपके लिए, सबके लिए है, बिलखसूस नौजवानों के लिए है। इन रजुल लयुहरम अर्रिस्क, लयुहरम अर्रिस्क, बेशक आदमी रिस्क से महरूम कर दिया जाता है, बेशक आदमी रिस्क है, चल रहा है, काम चल रहा है, अल्लाह दे रहा है, मगर अचानक बंद हो जाता है, अल्लाह अज़्ज़ा वजल उसे महरूम कर देता है, लयुहरम अर्रिस्क, सुभान अल्लाह, काम अल्लाह ताला बंद कर देता है, हाथ को आकर मुंह को नहीं आना, जो तुम्हारी जबान है, जो सब नजर आ रहा है मगर हो नहीं रहा है, लयुहरम अर्रिस्क, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आदमी रिस्क से महरूम कर दिया जाता है, बिखती अति या मैलूहा, किसी ऐसे एक गुनाह की वजह से उसे खुद नहीं मालूम है वो कौन सा गुनाह उससे सरजद हो गया है, उस गुनाह की वजह से उसका काम चला जाता है,
अल्लाह अकबर, उस गुनाह की वजह से। आप देखिए अच्छे टैलेंटेड लोग हैं, माशाल्लाह टैलेंटेड नौजवान हैं, हजरत छह महीने से काम नहीं, एक साल से काम नहीं है, अचानक फिर कोई रास्ता नजर आता है और अचानक वो आदमी काम में फिर लग जाता है। क्या समझते हैं आप, ये ऐसे ही छह महीने बेकार रहा, नौ महीने बेकार रहा? नहीं मेरे भाई, उसे एहसास हुआ, अल्लाह से उसने माफी मांगी, उसने तौबा किया, उसने इस्तगफार किया। कामों को पूरा करने वाला सिर्फ अल्लाह है, तुम्हारी ताकत नहीं है, तुम्हारी ताकत नहीं। तुम कितने भी होशियार रहो, हुनरमंद रहो, अकलमंद रहो, काम पूरा करने वाला, बरकत देने वाला, रिस्क देने वाला सिर्फ अल्लाह है। अगर अल्लाह नाराज है, हमारा काम मुकम्मल नहीं होगा। इसके लिए भी हमें क्या करना पड़ेगा, तौबा करनी पड़ेगी, तौबा करनी पड़ेगी, इस्तगफार करना होगा। हजरत इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा का एक कौल है, उसके साथ एक दो तीन नसीहतों के साथ इस जुमा को हम पाए तकमील तक करेंगे। मैंने कई दफा ये कहा है, आप इस पर गौर कीजिएगा, इसके एक एक लफ्ज पर बहुत अच्छे अल्फाज हैं इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा के, आप जहन में बिठाइए। इन लिल हसनति दिया फिल वज्ह, इब्न अब्बास कहते हैं अगर आप नेकी करोगे, इंशाल्लाह अगर आप नेकी करोगे, चेहरे के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला रोशनी अता करेगा, चेहरा खुद ब खुद रोशन हो जाएगा। समझ रहे हैं, किसी क्रीम की जरूरत नहीं पड़ेगी, चाहे ठंडी हो चाहे गर्मी हो, चाहे ठंडी हो चाहे गर्मी हो, किसी क्रीम को लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप रात में उठकर तहज्जुद पढ़िए इंशाल्लाह, आप रात में तहज्जुद पढ़िए, खासकर खवातीन। खवातीन आपसे मेरी गुजारिश है, इब्न अब्बास कहते हैं आप नेकी करोगे तो चेहरा रोशन हो जाता। आप देखिए रमजान के महीने में कितने लोगों के चेहरे रोशन रहते हैं, सुभान अल्लाह। इन्न लिल हसनति दिया अन फिल वज्ह, पहला लफ्ज। दूसरा व नूर अन फिल कल्ब, अल्लाह अज़्ज़ा वजल नेकी करने से दिल में नूर पैदा फरमाता, अल्लाह अकबर, इत्मीनान रहता, सुकून रहता दिल के अंदर। वह नूर अन फिल कल्ब, दिल में सुकून रहता, नूर रहता है। वह सियातन फिर रिस्क, तीसरी चीज नेकी की जो फजीलत है और उससे जो मिलती है, अल्लाह रिस्क में बरकत अता फरमाता, कुशादगी अता फरमाता। वह सियातन फिर रिस्क तीसरी। चौथी वह कुवतन फिल बदन, अल्लाह अकबर, अल्लाह तुम्हारे बदन को ताकतवर बनाता नेकी से, नेकी करने से बदन ताकतवर होता है। वह कुवतन, जिम जाने वाले हजरात गौर से सुनिएगा, जिम जाने वाले हजरात गौर से सुनिए, ऐ अल्लाह ये बात उन तक तू पहुंचा, उन तक पहुंचा तो। जी हां, बदन का मोटा हो जाना, भाई सब तुम्हारे बड़े हो जाना, तुम्हारे आर्म्स का बड़ा हो जाना, या तुम्हारे पेट के अंदर सिक्स पैक या सेवन पैक का हो जाना, ये ताकत नहीं है, ये ताकत नहीं। ये भागते हैं ये लोग, जब जरूरत पड़ेगी तो ये भागने वाले लोग हैं, ये खड़ेंगे भी नहीं। ताकत वो है जो नबी कहते हैं, तुम नेकी करोगे तो अल्लाह कुव्वत देगा तुम्हारी बदन के अंदर, ऐसी कुव्वत जो खालिद बिन वलीद के अंदर थी। कैसी, 1.5 लाख लोग सामने खड़े हैं और 1.5 हजार लोगों का मजमा खालिद के हाथ में है, ऐसा घुमाया खालिद ने, वो भाग गए और खालिद जीत कर आ गए रजी अल्लाह अन्हु। ऐसी कुव्वत अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाएगा, वह कुव्वतन फिल बदन, वह मोहब्बतन फी कुलूबिल खल्क। और पांचवी चीज जो बताया गया है, अल्लाह मोहब्बत पैदा करेगा लोगों के दिलों में। लोग नफरत करते हैं, आप नेकी करना शुरू करो, अल्लाह तबारक व तआला ये पांच चीजें अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाएगा। बहुत बड़ी हैं पांच चीजें, अगर ईशा की बात का दर्स होता, तुम बोलो पूछ लेता, मैं खुद आज रिपीट कर लेता हूं। चेहरे पे नूर अल्लाह अता फरमाता है, दिल में नूर अल्लाह अता फरमाता, सुकून अता फरमाता है अल्लाह, रिस्क में बरकत अल्लाह अता फरमाता है अल्लाह, बदन के अंदर कुव्वत अल्लाह अता फरमाता है अल्लाह, लोगों के दिलों में हमारी मोहब्बत अल्लाह अता फरमाता है। अगर गुनाह होगा तो बिल्कुल उल्टा है, ये सारी चीजें अल्लाह हमसे छीन लेता है, ये गुनाहों का जो नतीजा है, ये सारी चीजें अल्लाह अज़्ज़ा वजल गुनाहों की वजह से अल्लाह छीन लेता है। गुनाहों का एक और नतीजा ये है, एक और असर ये है मेरे भाई, दिमाग में हाफिजा खराब हो जाता है। सुभान अल्लाह, कितने लोग मिलते हैं, कोई दुआ याद नहीं रहती, कोई आयत याद नहीं रहती, इस बार जुमा सुने हैं आइंदा जुमा तक याद नहीं है, हमने क्या सुना है नहीं है ऐसा, ऐसा है नहीं है हजरत, हमारे बच्चे का दिमाग में कुछ बैठता ही नहीं है, जरा दुआ पढ़ डालो हजरत। कितने लोग आते हैं, जरा दुआ पढ़ दीजिए हजरत, बच्चे को कुछ याद नहीं रहता है। यहां हमें कुरान और हदीस में यह बयान किया गया है, अगर आप गुनाह करोगे तो तुम्हारा हाफिजा खराब हो जाए। याद रखो अच्छी तरीके से, एक ही जहन के अंदर कुरान की आयत वो भी हिफ्ज रहे और उसी जहन के अंदर गाने भी हिफ्ज रहे, ये मुमकिन नहीं है। या तो आप गानों को बाहर निकालो या तो कुरान को बाहर निकालो, दो में से किसी एक को बाहर निकालो। आप चाहते हैं कि मैं गाने भी सुनता रहूं
और उसका मजा और लुत्फ भी लेता रहूं और अल्लाह का कलाम भी मेरे अंदर आ जाए, ये खबीस और तैयब दोनों मिल नहीं सकते मेरे भाई, नहीं मिल सकते। सुनो, इमाम शाफी रहमतुल्लाही अलैह, वकी बहुत बड़े इमाम हैं, उनके पास जाते हैं, शको तो इला वकी सुआ हिफ्जी, कहते मैं वकी के पास गया, मैंने कहा मुझे कुछ याद नहीं रहता है, आप कुछ दुआ कीजिए कि अल्लाह मेरे जहन के अंदर हाफिजा मजबूत कर दे। सुभान अल्लाह, कई लोग चेहरा हिला रहे। यह हमारा मसला ऐसा भी है, यह हमारी ही बात है जो इमाम शाफिई ने वकी से पूछा है। सुभान अल्लाह, तो इमाम वकी ने उनको एक बड़ा अच्छा जवाब दिया, कहा इमाम वकी कहते हैं, इमाम शाफिई कहते हैं, इमाम वकी ने मुझसे कहा फौसानी इला तरकिल मासी, फौसानी इला तरकिल मासी। इमाम वकी ने इमाम शाफी से कहा गुनाह छोड़ते जाओ, कुव्वत बढ़ती जाएगी हिफ्स की, अल्लाहु अकबर, हाफिजे की कुव्वत बढ़ती जाएगी, याद रखने की कुव्वत बढ़ती जाएगी। सुभान अल्लाह, इमाम बुखारी रहमहुल्लाह से किसी ने पूछा आपको इतनी लाख हदीसें याद हैं, हजारों में नहीं कितनी लाखों में हदीसें याद हैं, अल्लाहु अकबर। और बगदाद का वो मामला तो सभी लोग जानते हैं, तकरीबन इमाम बुखारी रहमहुल्लाह को आजमाने के लिए लोगों ने बुलाया बगदाद को, और एक आदमी दस दस हदीसें इमाम बुखारी रहमहुल्लाह के सामने आकर पढ़ता और सारी की सारी हदीसें गलत पढ़ता, गलत पढ़ता। सुनिएगा गौर से, इमाम बुखारी से पूछा जाता हर हदीस के बाद क्या ये हदीस है, इमाम बुखारी कहते ला अदरी, क्या बोलते, नहीं मालूम है मुझे ये हदीस, नहीं मालूम। 100 हदीसें हुई ऐसी, कितनी 100 हदीसों पर भी इमाम बुखारी ने यही लफ्ज कहा मुझे नहीं मालूम है। सुभान अल्लाह, फिर इमाम बुखारी उठकर खड़े हुए, यह है कुव्वत हाफिजा, यह है कुव्वत हाफिजा, पहले जो गलत हदीसें 100 इन्होंने पढ़ी थी वो उसी वक्त उनको याद हो गई, वो उन्होंने पहले यह गलत 100 हदीसें पढ़ी, तुमने यह हदीस ऐसे पढ़ी है, यह गलत थी, सही हदीस ऐसी है, तुमने यह गलत 100 की 100 हदीसें, सुभान अल्लाह, जो गलत पढ़ी गई थी उसे बताया और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह सही हदीस उनके सामने पेश किया। पूछने वालों ने पूछा इस हाफिजे का क्या सबब है, अल्लाहु अकबर, किस वजह से अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें इतना हाफिजा दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह हमारे बच्चों को इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जैसा बनाए, अल्लाह हमारे बच्चों को, दिल की तड़प है ये हमारी, ये हमारी दिल की तड़प है। बात खत्म करते हैं, वक्त हमारा इख्तिताम पजीर हो रहा है, आज हमें करने के कुछ काम हैं, अल्लाह ताला हमें वो कर, मैं बोलने से पहले अल्लाह से दुआ करके मैं उंगलियों पर वो काम गिनाकर अपनी बात को मैं ख़त्म करता हूँ। जिससे भी मैं मिलता हूँ सबका रोना यही है, हालात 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 हालात, इंशाल्लाह अल्लाह बदलेगा, हमें ये काम करना है, हमें ये काम करना है। सारी दुनिया की फिक्र छोड़िए, आप अपनी फिक्र कीजिए, समझे मेरी बात, सारी दुनिया की फिक्र छोड़िए, मोहम्मद बिन सलमान क्या कर रहे हैं, सलमान क्या कर रहे हैं, अरब क्या कर रहा है, फलस्तीन क्या, तुम क्या कर रहे हो, फजर की नमाज पढ़े तुम आज नमाज फजर जुमा जमात के साथ पढ़े, नहीं पढ़े तुम नमाज जुमा जुमा के दिन, वो भी रोजे जुमा के दिन फजर, तुम्हें पढ़ने की हैसियत नहीं है, तुम मोहम्मद बिन सलमान के बारे में बात करते हो, शर्म नहीं आती मेरे भाई, तुम क्या कर रहे हो। सवाल यह होता है, अल्लाह अज़्ज़ा वजल तुम्हारे मरने के बाद खबर में यह नहीं पूछेगा मोहम्मद बिन सलमान क्या कर रहा था, तू जवाब दे, सलमान क्या कर रहा था तू जवाब दे, फलानी तू क्या कर रहा था। हमें वही करना है जो हमसे पूछा जाएगा, हमें वही करना है जो हमसे पूछा जाएगा। और सबसे पहला काम जो मुझे और आपको करना है इंशाअल्लाह तबारक व ताला हम ये कर सकते हैं, हम तौबा और इस्तिग़फ़ार करें। क्या करें, क्या करें, हम तौबा और इस्तिग़फ़ार कसरत से करें, कसरत से करें जितना हो सकता है, क्योंकि अल्लाह ने कुरान में कहा वमा कान अल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम वहुम यस्तग़फ़िरून, अल्लाह अज़ाब नहीं देगा अगर लोग इस्तिग़फ़ार करते रहें। इस अज़ाब को अगर उठाना चाहते हो, इस अज़ाब को अगर खत्म करना चाहते हो, अपनी औरतों से कहो मैंने 10 बार कहा है, आज दोबारा 11वीं मरतबा कह रहा हूं, अपने बच्चों से कहो, औरतों से कहो, इंशाल्लाह एक माह दो दिन के अंदर अंदर इंशाल्लाह, आज 12 तारीख है, 14 तारीख अप्रैल को कैलेंडर के मुताबिक रमजान शुरू होने वाला है, एक माह के अंदर बाहर रमजान भी शुरू हो जाएगा। आप अभी से तालीम दीजिए अपने बच्चों को, आप अपने आप को सिखा लीजिए, इंशाअल्लाह हम कसरत से इस्तिग़फ़ार करेंगे, अल्लाह इंशाअल्लाह हमारे हालतों को बदलेगा। ये पहला काम है जो इस वक्त मुझे और आपको और उम्मत मुस्लिमा को करने की जरूरत है। दूसरी चीज जो मुझे और आपको करनी है, सबर और तकवा। सबर है हमारे अंदर, सबर नहीं है, क्या नहीं है जी, सबर नहीं है। हमारा नौजवान क्या कहता है मालूम, मुझे डर है हजरत, किससे भी डर है, मेरे गुस्से से, क्या बोलता है, मुझे मेरे गुस्से से डर है, मुझे जब गुस्सा आता है मैं क्या करता हूं मुझे ही नहीं मालूम, तेरे से बड़ा शैतान कौन है भाई,
शैतान कौन है? तुझे अल्लाह के अजाब से डरना चाहिए, और तू शान से कहता है मुझे मेरे गुस्से से डर है। अगर तेरे अंदर सब्र नहीं है तो इंसान ही नहीं है। मुसलमान बहुत बड़ी बात हो गई, मुसलमान बहुत बड़ी बात हो गई, तो इंसान ही नहीं। कुरान मजीद ये कहता है हमसे, सुभान अल्लाह, ये कुरान की अल्लाह से दुआ कीजिए अल्लाह हमें सब्र करने वाला बनाए, अल्लाह हमें सब्र। और याद रखिए, जो लोग सब्र जरा छोड़ चुके हैं, अल्लाह के रसूल की ये हदीस है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उमन यतसब्बर युसब्बिरहुल्लाह, उमन यतसब्बर, ठहर के सुकून से कहता हूं ये, उमन यतसब्बर युसब्बिरहुल्लाह। शुरू शुरू में सब्र की एक्टिंग करनी पड़ती है, कोशिश करना पड़ता है, लोग छेड़ेंगे भी, क्या भाई इन्हें तकल्लुफ कर रहा है। हाँ, शुरू में ऐसी एक्टिंग करनी पड़ती है, सब्र की आदत डालने के लिए कोशिश करनी पड़ती है, बाद में अल्लाह वो सब्र हमारे अंदर दे देता है। अल्लाह अकबर, हमें सब्र की जरूरत है और तकवे की जिंदगी की जरूरत है। दोबारा मैं वो आयत करीमा आपके सामने रेफरेंस के तौर पर देकर दो बातों में बात खत्म करता हूं इंशाल्लाह। अल्लाह ने कुरान मजीद में यह कहा है, वह इन तस्वीरों व तत्कू ला यज़ुर्रुकुम कैदुहुम शैया। बहैसियत खतीब मैं आपसे पूछ रहा हूं, अल्लाह की इस बात पर क्या हमें यकीन है? बहैसियत खतीब मैं आपसे पूछ रहा हूं, क्या अल्लाह की इस बात पर जो चारवें पारे में है, सूरह आले इमरान में है, इस बात पर क्या हम मुसलमानों को यकीन है? अल्हम्दुलिल्लाह यकीन है, कोई शक नहीं है। वह इन तस्वीरों व तत्कू ला यज़ुर्रुकुम कैदुहुम शैया, अल्लाह कहता है इनको प्लानिंग करने दो, जलसे करने दो, हमारे खिलाफ सारी दुनिया को जमा कर लेने दो, तुम दो काम करो। अल्लाह कह रहा है तुम दो काम करो मुसलमानों, सबर से जिंदगी गुजारो, तकवे की जिंदगी गुजारो, अल्लाह उनको देख लेगा, अल्लाह देख लेगा, अल्लाह उनको घेरे हुए है, अल्लाह की कुदरत से वो बाहर नहीं है। सुभान अल्लाह, ला यज़ुर्रुकुम कैदुहुम शैया, उनकी कोई प्लानिंग तुम्हें बिगाड़ नहीं सकती। ये अल्लाह का लफ्ज है, अल्लाह हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। दूसरी चीज है, तीसरी चीज, नमाजों की खूब पाबंदी करो। ये हम कर सकते हैं, ये हम कर सकते हैं, सुभान अल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला, ये भी वो मौका था, 24 तारीख या 14 तारीख पता नहीं, मार्च का ही महीना था, जब हमें जमात से नमाज पढ़ने के लिए रोक दिया गया। नहीं, मस्जिद में आकर नमाज पढ़ना पहला जुमा है, लोग परेशान हैं, फोनों की बरसात मुझे हो रही है, शेख जुमा कैसा पढ़ना है, जिंदगी में कभी जुमा घर में पढ़े नहीं है। यही मार्च का महीना था, यही मार्च का महीना था जिसमें यह नौबत हमारे साथ आई थी। और सुभान अल्लाह, लोगों का जज्बा ईमान देखिए, लोगों का इतना जज्बा था ईमान का, लाठियां खा रहे मगर जुमा मस्जिद ही में जाके पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, लाठियां खा रहे मगर वहीं जा रहे हैं। अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने हमें फिर मौका दिया है, फिर रमजान आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह हमें जमात से बैठकर, पैर से पैर लगाकर, कंधे से कंधा लगाकर, यह नियामत है अल्लाह की, ये नियामत है अल्लाह की, तरस गई निगाहें, तरस गई निगाहें इस तरीके से नमाज पढ़ने के लिए। अरसे तक हमें ये बताया जाता, डिस्टेंस डिस्टेंस डिस्टेंस, हम वो लोग जो पैर से पैर लगाकर पढ़ने को शान समझते हैं, और हम ये समझते थे कि हमें यहां आने के बाद, अल्लाह के सामने खड़े होने के बाद, कौन फकीर कौन अमीर, कौन इमाम कौन खतीब, सब मिलके खड़े होकर एक सफ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज। ये नियमत हमसे ले ली गई थी, अल्लाह ने दोबारा ये नियमत हमें दी है, इसलिए नमाज की पाबंदी करो नौजवानों, नमाज की पाबंदी करो। क्यों? अल्लाह की मदद नमाज से जुड़ी हुई है। अल्लाह अकबर, जिंदगी में अल्लाह की मदद अगर चाहते हो, अल्लाह की कसम खा के कह रहा हूं, नमाज पढ़ के देखो, अल्लाह फौरन तुम्हारा मसला हल करेगा। आप सही बुखारी की वो हदीस जिंदगी में हमेशा जहन में रखो, बुखारी में है, सही बुखारी में है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम अकेले तन्हा आदमी, कुछ नहीं कर सकते, सामने बादशाह है, वक्त है, बीवी को छीन लिया है, गलीज नीयत से, गंदी नीयत से बीवी पे हाथ डालने के लिए जा रहा है, सुभान अल्लाह, इब्राहिम नमाज में खड़े हो जाते, बुखारी में है ये, नमाज में खड़े होते हैं, हाथ लगाने जाता है, हाथ गिर जाता है, अल्लाह शल हो जाता है, शल होता समझते, लखवा मार देता है, सुभान अल्लाह, दोनों हाथ गिर जा रहे हैं, आकर इब्राहिम उसे कहता है मैं माफी मांगता हूं, अल्लाह से दुआ करो, फिर हाथ सही होते हैं, फिर दोबारा जाता है, इब्राहिम नमाज में खड़े हो रहे हैं, हाथ दोबारा गिर रहे हैं, तीसरी मर्तबा जाता है इब्राहिम, फिर नमाज में खड़े हो रहे हैं, हाथ दोबारा, फिर कहता नहीं अब हाथ नहीं लगाऊंगा। तुम्हारी जिंदगी में अल्लाह का ताउन चाहते हो, अल्लाह की मदद चाहते हो, नमाज पढ़ो अल्लाह के लिए, वक्त नहीं है, वरना इस पर कुछ कहता। यह तीसरी चीज है जो मैं कर सकता हूं, जो आप कर सकते हैं, अल्लाह हमें करने की तौफीक अता फरमाए। चौथी चीज, सुभान अल्लाह, कितना अच्छा लफ्ज है, आपने भी कई बार सुना है, मैंने भी कहा आपके सामने और मैंने भी सुना है,
अल्लाह के गुस्से को ठंडा कर देती हैं, जैसे आग को पानी ठंडा करता है वैसे ये चीज अल्लाह के गुस्से को ठंडा कर देती है। क्या चीज है वो? आप कह रहे माशाल्लाह, क्या चीज है वो? सदका। सदका कीजिए, जितना हो सकता है सदका कीजिए। अल्लाह अगर हमसे नाराज है, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, अल्लाह हमसे नाराज है, गुस्सा अल्लाह का ठंडा होगा, गुस्सा अल्लाह का ठंडा होगा। एक आलिम ने मिसाल दी, तकरीबन जहां तक मैं जानता हूं हरम मक्की में जुमा के खुतबे में मैंने यह मिसाल सुनी थी। एक बेटा है जिसे माँ नाराज होकर घर के बाहर ढकल चुकी है और दरवाजा बंद कर चुकी है, और बेटा बार बार दरवाजा मार रहा है, माँ से कह रहा है मुझे अंदर आने दो। माँ का दिल तड़प रहा है मगर इसके बावजूद उसे सुधारने के लिए माँ ने बाहर रखा है। बच्चा इतना मारता है, इतनी इल्तिजा करता है, एक वक्त ऐसा आता है कि माँ दरवाजा खोल देती है। हमें वही काम करना है अल्लाह के लिए, हमें वही काम करना। मैंने ये हरम मक्की में, मक्के के अंदर जुमा के खुतबे में ये मिसाल मैंने सुनी है। आज ये काम है जो मैं कर सकता हूं, आप कर सकते हैं इंशाअल्लाह। अगर ये काम हम करेंगे, अल्लाह सबसे पहले इन बीमारियों को हमसे दूर करेगा। अल्लाह अज़्ज़ा वजल ये बीमारियों को दूर फरमाए। अल्लाह जितने मेरे नौजवान बच्चे, मेरे भाई नौजवान बीमार हैं, अल्लाह सबको शिफाए आजिला कामिला अता फरमाए। 30 पर 2 साल का नौजवान, इस मस्जिद रहमानी का नौजवान, दोनों किडनियां फेल हैं, क्रेटिनिन 15 उसका हो गया है, 15 हो गया है, बाप परेशान है। अल्लाह चाहे अल्लाह ताला उसकी किडनियों को दोबारा अच्छा कर सकता है। अल्लाह से दुआ कीजिए, अल्लाह उसे सेहत आजिला कामिला अल्लाह अता फरमाए, अल्लाह उसे शिफाए आजिला कामिला अल्लाह अता फरमाए। अल्लाह हर मुसलमान को अल्लाह सेहत आजिला कामिला अता फरमाए, अल्लाह हर बीमार को अल्लाह शिफायाबी अता फरमाए। अल्लाह सबसे बड़ी बीमारी जो शिर्क है, अल्लाह मेरे मुशरिक भाई जो शिर्क में डूबे हुए हैं, अल्लाह उस बीमारी से मेरे भाइयों को बचाए, अल्लाह उस बीमारी से मेरे भाइयों को बचाए, अल्लाह उस बीमारी से मेरे भाइयों को नजात अता फरमाए। बिदात जिसके बारे में नबी ने कहा यह सबसे गंदी चीज है, अल्लाह बिदात की नहुसत से मेरे मुसलमान भाइयों को बचाए, अल्लाह बिदात की नहुसत से मेरे मुसलमान साथियों को बचाए, अल्लाह बिदात की नहुसत से मेरे मुसलमान भाइयों को बचाए। अल्लाह जो परेशान है, अल्लाह हर परेशान इंसान की परेशानी को दूर फरमाए, हर मजबूर की मजबूरी को अल्लाह दूर फरमाए। अल्लाह जिसके सर पे कर्ज का बोझ है, अल्लाह उसके सर से कर्ज के बोझ को दूर फरमाए। अल्लाह जिसके सर पर जिम्मेदारियों का बोझ है, अल्लाह उसे इतनी ताकत दे कि वह जिम्मेदारियों के बोझ से आजाद हो सके। अल्लाह तबारक व तआला हर मुसलमान की मदद फरमाए, अल्लाह इस्लाम की मदद फरमाए, अल्लाह इस्लाम को इज्जत अता फरमाए, अल्लाह मुसलमान को इज्जत अता फरमाए। अल्लाह ऐसे अमल की तौफीक दे जिससे अल्लाह राजी हो, वो नबी के तरीके पर हो, उसमें इखलास भी शामिल हो। आमीन। व सल्लल्लाहु अला النبي الكريم بارك الله لنا ولكم في القرآن المجيد ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ورب حليم